आप लोग अक्सर ऐसा आवाज सुने ही होंगे। चलो इसे बनाते कैसे हैं कैपकट में, उससे पहले फॉलो एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कैपकट में अपनी वीडियो को अपलोड कर लेना है, उसके बाद खाली बैकग्राउंड को ले लेना है और जो फालतू वाले पार्ट्स हैं उसको डिलीट कर देना है और अच्छे से वीडियो को एडजस्ट कर लेना है और ऑडियो पे जाकर के साउंड को लगा लेना है और उसको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है और दोनों वीडियो पे लगा लेना है और अच्छे से एडजस्ट कर लेना है और जो आगे वाला वीडियो है उसको अच्छे से क्रॉप करके वीडियो को एडजस्ट कर लेना है। ओके रेडी।